Okay, good morning, good afternoon, good evening, everybody. In case of clubbing of income, last time हमने clubbing किया था for, you can say, minor, 64-1A. Minor को कोई भी income होगी, that will be clubbed in the hands of that parent whose income is higher before considering such clubbing. Or for minor child club, section 1032, 1500 or income, whichever is lower, will be exempt. But ye exemption kab milega? Haan, optional tax regime. Shifted out from 115 BAC. 115 BAC या default tax regime जो है उसमें आपको exemption नहीं मिलेगा, ठीक है? Example 10 पे आ जाओ, चलो. A has three minor children, two twin daughter, age 12, one son, age 16. Income of twin daughter 2000 each, जबकि son की income है 1200. Mrs. A transferred flat to her minor son on 1/4/23 out of natural love and affection. The flat was let out on the same day, rental income 10,000. Complete income of in respect of minor child to be included in hands of Mr. A, Mrs. A, assuming A's total income is higher than Mrs. A's total income. Okay. यहां पे अगर आप देखोगे twin daughter, 2,000 per daughter, उसमें से 1,500 exemption हो जाएगा. Assuming optional tax regime. Okay. So, 1000. Or minor son mein kya hoga? 1200 or 1500. Whichever is lower, 1200. Exempt. What about that rental income? Wo Mr. A mein kyun club nahi hua? House property. Haan, 27-1 mein aayega. Theek hai. Kiske in the ends of? In whose hands? Transferor. Deemed owner. Deemed owner कौन है? Mrs. A. Flat किसने transfer किया है? Mrs. A. हाँ, तो Mrs. A को household income होगी. Considering deemed ownership. Section 27.1. As per 27.1, Mrs. A is deemed owner of the property. Natural love and affection do not constitute adequate consideration for this purpose. So 12,000 into 10, 12, sorry, 10,000 into 12, 120 minus standard deduction 30%, 84,000 directly taxable in the hands of deemed owner. That is, और एक बात समझ लेना, जो deemed owner को house property taxable है, तो यहाँ पे clubbing applicable नहीं होगा. और डीम ऑनर में 1032 नहीं ले सकते आप. 1032 सिर्फ क्लबिंग के लिए है. 1500 का एग्जेम्पशन. समझ में आ रहा है कौन सी प्रोविजन आएगी तो आपको कैसे एप्लीकेबिलिटी होगी. तो मिस्टर ए में से 1000 की इनकम क्लब होगी, मिसेज ए में 84,000 टैक्सेबल हो जाएगा. Mr. Dhawal and his wife, Mrs. Hetal, furnishes the following. Salary income, yahan pe likha hai, computed. Computed. So, final, full and final salary income. Income of minor son B who suffer from disability. Agar wo disabled se suffer hai, toh uski income taxable, sorry, club nahi hogi. Club yahan pe parents mein nahi hogi. Income of minor daughter from singing. Talent. Skill. Etc. Clubbing not applicable. Professional income of Dhawal 750. So in dono mein se whichever is higher, so obviously income is higher for Mr. Dhawal. So agar koi clubbing hoga, so in the ends of Dhawal hoga. Theek hai. Cash gift received by C on 2nd October from friend of Mrs. Hetal on winning singing competition 48,000.
क्लब होगा कि नहीं होगा, और नहीं होगा तो क्यों होगा, क्यों नहीं होगा, गिफ्ट है ना, विनिंग सिंगिंग कॉम्पिटिशन, उससे कोई फर्क पड़ेगा? स्किल यहां पे आएगी क्या? स्किल नहीं आएगी, क्लबिंग नहीं होगा कि क्लबिंग होगा? क्लबिंग नहीं होगा, हाँ क्लबिंग नहीं होगा, क्यों नहीं होगा, रीजन सही होना चाहिए। गिफ्ट, हाँ गिफ्ट 50,000 से कम है, ओके चलो यहां पे 50,000 में 52 बोलता हूं, तो क्लबिंग आएगा क्या, क्यों? गिफ्ट में कौन सी सील आती है, स्किल कब आएगी? यहां पे सिंगिंग से जो मिला इसको हम स्किल बोलते हैं, 86,000। ओके, मिसेस हेतल की डॉटर का सिंगिंग कंपटीशन में फर्स्ट नंबर आया, ओके तो उसको 86 मिला, वो स्किल है। फिर क्योंकि उसको फर्स्ट नंबर आया, फ्रेंड ने गिफ्ट दिया, चलो ये कवर मैंने दिया, वो कवर उसने दिया, वो कवर उसने दिया, तो ये कवर जो है वो क्यों दे रहे हैं, स्किल की वजह से नहीं, रिलेशन की वजह से, ओके वो रिलेशन की वजह से दे रहे हैं गिफ्ट। गिफ्ट में कोई कंपटीशन मतलब ये स्किल टैलेंट नहीं होता है, समझे, समझ में आ रहा है? तो ये सिंगिंग कंपटीशन कोई मतलब सिंगिंग कंपटीशन में अगर विन करेंगे तो टैलेंट है, बट विन हुआ इसीलिए गिफ्ट दे रहे हैं, विन हुआ इसीलिए आप गिफ्ट दे रहे हो, तो वो कोई स्किल टैलेंट से नहीं मिला है, समझ में आ रहा है? तो यहां पे क्योंकि ये 50,000 से कम है इसीलिए हम कंसीडर नहीं कर रहे हैं। अगर ये 50,000 से ज्यादा होता तो क्लबिंग डेफिनेटली अप्लाई होता है। ओके, इनकम ऑफ माइनर मैरिड डॉटर फ्रॉम कम्युनिटी डिपॉजिट हो जाएगा क्लबिंग, मैरिड डॉटर का भी क्लबिंग होता है, सिर्फ डीम ओनरशिप नहीं होती है। तो पर माइनर चाइल्ड क्लब, पर माइनर चाइल्ड क्लब, ओके 1500 एग्जेम्प्ट हो जाएगा। और ये सब क्लब किसको होगा, मिस्टर धवल। देखिए आपको क्या क्या नोट देनी पड़ेगी यहां पे, नीड टू बी वेरी मच केयरफुल। अगर केस स्टडी में एमसीक्यू में पूछ लिया तो ठीक है, आपको सिलेक्ट ही करना है, बट जब डिस्क्रिप्टिव में पूछा जाएगा कोई भी क्वेश्चन, मैंने आपको बार बार बताया है, पहली बार मतलब इससे पहले भी कई बार बता चुका हूं मैं, कि जो भी प्रोविजन है आपके आंसर में वो आने चाहिए कि क्यों अनडिस। अब देखिए आपने इन दोनों को इग्नोर किया, इसको भी इग्नोर किया, क्यों किया भाई, वाई वाई यू आर नॉट कंसिडरिंग दिस थिंग्स, इन सभी का रीजन देना पड़ेगा। इनकम ऑफ माइनर सन बी शैल नॉट बी क्लब सिंस ही सफर फ्रॉम डिसेबिलिटी, ओके। इनकम ऑफ माइनर डॉटर हैज नॉट क्लब सिंस ही हैज शी हैज अर्नड द सेम बाय एप्लीकेशन ऑफ हर टैलेंट स्किल एटसेट्रा, ओके। कैश गिफ्ट, ओके यहां पे 10 कर देना, कैश गिफ्ट बाय माइनर डॉटर सी इज नॉट टैक्सेबल बाय सेक्शन 56-10 Since amount of gift does not exceed 50, देखो रीजन है 50 से कम है इसीलिए, वरना क्लब होता। और माइनर डॉटर ए जो है भले ही वो मैरिड हो उसको क्लब होगा, बट किसको क्लब होगा, बोले धवल की इनकम ज्यादा है इसलिए धवल में क्लब होगा। और 1032 में 1500 एग्जेम्पशन मिल जाएगा कंसीडरिंग, नहीं कंसीडरिंग क्या, यहां पे तो स्पेसिफिकली दिया है कि ऑप्शनल टैक्स रेजिम है। सेम वे एग्जाम्पल 12, मिस्टर महादेव अनोटेड भजन सिंगर ऑफ राजस्थान एंड वाइस मिस्टर दरिया फर्निशेस द फॉलोइंग इंफॉर्मेशन, महादेव प्रोफेशनल भजन सिंगर कंप्यूटेड इनकम 565, सैलरी इनकम ऑफ मिसेस दरिया कंप्यूटेड 380, तो विच एवर इज हायर, तो मिस्टर महादेव में क्लब होगा। लोन रिसीव्ड बाय मिसेस दरिया फ्रॉम रामू एंड कंपनी प्राइवेट लिमिटेड, मिसेस दरिया होल्ड 35% इनकर्ड लॉस सिंस, लोन की तो क्या बात ही है, एक प्रोविजन था ऐसा कुछ 64(1)(2) में, क्या था प्रोविजन, अगर आपका जिसमें सब्सटेंशियल इंटरेस्ट है, ओके और आपको सॉरी रेम्यूनरेशन मिलता है तो क्लबिंग होगा ना,
ओके, तो क्लबिंग का तो ये पॉइंट नहीं है, तो सोचो किसी और का पॉइंट हो सकता है, हो सकता है किसका पॉइंट हो सकता है, लोन प्राइवेट कंपनी क्लोज लेल कंपनी 222E, हाँ 222E हो सकता है कि नहीं हो सकता, डिविडेंड लोन रिसीव्ड बाय मिसेस दरिया फ्रॉम रामो एंड कंपनी मिसेस दरिया होल्ड 35% हैज इनकर्ड लॉस सिंस इंसेप्शन ऑफ 2 years. एक्चुअली होते होते रह गया, क्यों? ये डिम डिविडेंड हो जाता लोन, बट ये डिम डिविडेंड कब होगा लोन? अप टू द वैल्यू ऑफ एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट, यहां पे लॉस में चल रहा है तो ये डिम डिविडेंड नहीं है. जिक्र ही नहीं किया कुछ, मतलब इसको कंसीडर नहीं करना है, ये 222 का डिविडेंड नहीं है. इनकम ऑफ देयर माइनर सन गोलू फ्रॉम विनिंग सिंगिंग रियलिटी शो, ये भी क्लबिंग नहीं होगा. कैश गिफ्ट रिसीव्ड बाय गोलू फ्रॉम फ्रेंड ऑफ महादेव ऑन विनिंग द शो 21 है, इसीलिए नहीं होगा. इंटरेस्ट इनकम ऑफ माइनर मेरिड डॉटर गुड़िया फ्रॉम डिपॉजिट ऑफ रामो एंड जय प्राइवेट लिमिटेड 40,000, हाँ तो वो क्लब हो जाएगा. किसमें क्लब होगा? मिस्टर महादेव 1500 एग्जम्प्ट हो जाएगा. यस, चलो इज दिस क्लियर? ऑब्वियसली होना ही चाहिए, और देखो यहां पे है. That's what I was thinking. ऐसा कैसे हो सकता है कि वो 222 का रेफरेंस ही ना दे? तो ये है सजेस्टेड आंसर ऑफ नवंबर 19. सैलरी इनकम कंप्यूटेड, ओके वो मैंने ऐड कर दिया यहां पे. हाँ तो सैलरी इनकम कंप्यूटेड 380. अभी देखिए लोन फ्रॉम क्लोजली हेल्ड कंपनी 222 का डिविडेंड हो सकता है, बट आपको यहां पे लिखना होगा क्योंकि डज नॉट हैव एनी एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट, सो डिम डिविडेंड नहीं है, इसलिए इनकम होगी 380. एक बात बताओ मुझे, चलो यही सम में हम मान लेते हैं कि ये जो रामू एंड जय प्राइवेट लिमिटेड है ना, इनफ प्रॉफिट है. कितना प्रॉफिट? बहुत ज्यादा प्रॉफिट है. ओके, तो फिर डिम डिविडेंड हो जाता कि नहीं हो जाता? कितना होता डिम डिविडेंड? करो 250 प्लस 380, 630. महादेव से इनकम ज्यादा हो जाती तो फिर क्लब किस में होता? मिसेस दरिया. समझ में आ रहा है? एक्चुअली इन्होंने फ्रेम करने में मतलब फ्रेम गलत किया, लॉस नहीं यहां पे प्रॉफिट ही करना चाहिए था. चलो वो ठीक है. इज दिस क्लियर? तो ये ऐड हो जाएगा आपके मटेरियल में, डोंट वरी. चलो 380 इनकम ऑफ मिसेस दरिया. ये 12 से पहले कोई क्वेश्चन? ओके देख लेता हूं. नहीं पेंडिंग नहीं है ना, सब कुछ हो चुके. चलो एग्जाम्पल 13. दिव्या वॉज बोर्न ऑन 7/6/2005. यहां पे 7 कर दो, 7. हाँ दिव्या वॉज बोर्न ऑन 7/6/2007, काउंट करो. कहां तक काउंट करना है? हमारा ईयर एंड कब होगा? 31 March 24, मतलब 18 ईयर्स कब खत्म होगा? 25.
17-year-old. Her betrothal took place, engagement. 5th March 2023. On the said day, she received cash gift of 25,000 from her father, father's mother, father's father, mother, mother's father, mother's mother. Papa, mummy, dada, dadi, nana, nani. In sabhi se gift mila hai. Theek hai. Ye sab relative hai. Okay, so gift वैसे भी taxable नहीं होगा. All six relatives made similar gift on the date of marriage. कितनी जल्दी है उसको? इतनी क्या जल्दी थी भाई? अभी तो minor है. 1st April को marriage हुआ और marriage को भी similar gift मिला. The amount so received. देखिए पहले तो ये gift जो है सारे relatives से मिल रही है. तो marriage में है, marriage में नहीं है, फर्क ही नहीं पड़ता है. मैरिज में तो वैसे भी नॉन रिलेटिव भी फर्क नहीं पड़ता है. तो ये गिफ्ट तो टैक्सेबल होगा ही नहीं. गिफ्ट का तो प्रोविजन टैक्सेबल होगा ही नहीं. अभी जितना रुपीज इकट्ठा हुआ उसको क्या किया? द अमाउंट सो रिसीव्ड इज डिपॉजिटेड इन द प्राइवेट लिमिटेड कंपनी इन हस्बैंड व्हिच हैज अ सब्सटेंशियल इंटरेस्ट ऑन 31st March 2024. टोटल इंटरेस्ट मिला 42. अब ये 42 की ट्रीटमेंट क्या होगी? गिफ्ट तो एग्जम्प्ट हो जाएगा यहां पे. ओके, गिफ्ट तो एग्जम्प्ट है. मतलब पेरेंट में कि हस्बैंड में, माइनर में तो देखना ही नहीं है. मैरिड है तो भी हस्बैंड में नहीं आ जाएगा. ठीक है, माइनर है. इन दैट केस माइनर की कोई भी इनकम हो, इट विल बी क्लब्ड इन द हैंड्स ऑफ दैट पेरेंट हुज इनकम इज हायर बिफोर सच क्लबिंग. और उसमें से 1500 एग्जेम्पशन मिल जाएगा. हाँ, मैरिड माइनर डॉटर का भी माइनर है तो क्लबिंग होगा. अभी उसने मैरिज कर लिया इलीगली तो फिर क्या करेंगे? उससे क्लबिंग प्रोविजन में कोई फर्क नहीं पड़ेगा. क्लियर है? ओके, एग्जाम्पल 14. मिस्टर बी कर्ता ऑफ HUF हुज मेंबर डिराइव इनकम एज फॉलोज. इनकम ऑफ बीज प्रोफेशन 45. मिसेस बीज सैलरी एज अ फैशन डिजाइनर 76. अब यहां पे कंप्यूटेड नहीं लिखा है. ओके, तो 50,000 का स्टैंड डिडक्शन करना पड़ेगा. माइनर सन डी इंटरेस्ट ऑन FD विद अ बैंक विच वेर गिफ्टेड टू हिम बाय हिज अंकल. किसने दिया माइनर को फर्क नहीं पड़ता. ओके, माइनर की इनकम पेरेंट्स में ही टैक्सेबल होगी. माइनर डॉटर पी इज अर्निंग फ्रॉम स्पोर्ट्स, टैलेंट है. और डी इज विनिंग फ्रॉम लॉटरी. माइनर सन और लॉटरी, बोलो. हाँ, तो यहां पे मिसिज ए एंड मिसिज बी, मिस्टर एंड मिसिज बी इफ दे एक्सेस ऑप्शन ऑफ शिफ्टिंग आउट. हाँ, तो आपको क्या करना है, एक बात समझना. ये वर्ड जो है ना, टैक्स इंप्लीकेशंस, अगर ये किसी भी सम में आया इतना याद रखना. अभी देखिए, नॉर्मली आपको क्या पूछते हैं, इसकी इनकम कैलकुलेट कर दो, उसकी इनकम कैलकुलेट कर दो, टैक्स कैलकुलेट कर दो, बस काफी है. बट अगर आपको कहीं पे भी कोई सम में ऐसा वर्ड आया टैक्स इंप्लीकेशन, तो पूरे टैक्स में जो जो इंप्लीकेशन हो सकता है वो सब बताना है आपको इस सिचुएशन को लेके. समझ में आ रहा है? हाँ, ऑब्वियसली. अभी देखिए, आपको पूछे कि क्लबिंग है का मिस्टर एक इनकम, तो सिर्फ मिस्टर एक इनकम बोलिए. यहां पे अब ये 5 पर्सन है, तो पांचों को क्या क्या टैक्स इंप्लीकेशन आएगी सभी का बोलना है ओवरऑल. ओके, तो पहले बात करते हैं इनकम फ्रॉम मिस्टर बीज प्रोफेशन, तो वो कहां पे टैक्सेबल होगा सर? तो ये ऐसा लिखना है पीजीबी में टैक्सेबल, टैक्स इंप्लीकेशन. फिर मिसेस बी सैलरी एज ए फैशन डिजाइनर, सैलरी है. स्टैंडर्ड डिडक्शन 50,000 माइनस करो 26,000, सैलरी टैक्सेबल इन द हैंड्स ऑफ मिसेस बी. माइनर डी, अब देखिए माइनर सन डी को क्लबिंग किसको होगा? तो यहां पे ये 10,000 का क्लबिंग जो है वो कहां पे टैक्सेबल होगा? यहां पे एक गलती क्या होगी पता है?
भूल जाओगे कि यहां पे 50,000 का डिडक्शन लेना है और क्लबिंग किस में कर दोगे, मिसेस बी में, तो मिसेस बी का भी रॉन्ग और जो जो क्लबिंग कर रहे हो सब रॉन्ग। ओके तो यहां पे विच एवर इज आयर, तो मिस्टर बी की इनकम आयर है, तो क्लबिंग किस में होगा, मिस्टर बी में। ओके फिर 1032 में 1500 एग्जेम्पशन मिल जाएगा और ये सब टैक्सेबल कहां पे होगा, अदर सोर्स। माइनर डेटोबरी फ्रॉम स्पोर्ट्स, तो स्पोर्ट्स में बाय द वे टैक्सेबल किसको होगा, नॉट इंक्लूडेड इन पेरेंट्स, सच इनकम अराइजेस टू माइनर डॉटर ऑन अकाउंट ऑफ एक्टिविटी इन स्किल एंड दैट विल बी टैक्सेबल इन द एंड्स ऑफ माइनर डॉटर हरसेल्फ। विनिंग फ्रॉम लॉटरी ग्रॉस 195, अदर सोर्सेज मिस्टर बी में क्लब हो जाएगा। और एक बात समझ लेना, मिस्टर बी का, मिस्टर डी है ना, हाँ, तो मिस्टर डी का ऑलरेडी 1500 का एग्जेम्पशन हमने ऑलरेडी क्लेम कर लिया, फिर दोबारा 1500 मत क्लेम करना। और वैसे भी विनिंग में तो आपको कुछ डिडक्शन मिलता ही नहीं। नॉट, मिस्टर बी कैन रिड्यूस टैक्स डिडक्टेड सोर्स फ्रॉम लॉटरी इनकम वाइल कंप्यूटिंग हिज नेट ऑफ टैक्स लायबिलिटी। तो अगर टीडीएस कट हुआ है तो वहां पे लायबिलिटी इतनी रिड्यूस हो जाएगी। हाँ, केबीसी में विन करोगे तो वो टैलेंट से होगा, क्लबिंग नहीं होगा, और टीडीएस काट के देते हैं केबीसी में, तो टीडीएस काट के देते हैं। ठीक है, सॉरी, नहीं नहीं वो ऐसा नहीं है, 18 एज होगी बाद ही मिलेगा। अरे वो उसको मिल जाते हैं, मतलब उसके माइनर अकाउंट में जाएंगे, गार्डियन हो गए, ऐसा होता। चलो कम बैक, अभी हमें केबीसी का डिस्कस नहीं करना, वो क्या हो रहा है। ठीक है, केबीसी में ओके, अब तक हमने प्रोविजन किया 60 61 60, क्या था, ट्रांसफर ऑफ इनकम विदाउट ट्रांसफर ऑफ एसेट 61, रिवोकेबल ट्रांसफर एक्सेप्शन टू सीरियोकेबल ट्रांसफर 62, मीनिंग ऑफ रिवोकेबल ट्रांसफर 63, रेम्यूनरेशन रिसीव्ड बाय स्पाउस विदाउट टेक्निकल नॉलेज क्वालिफिकेशन एटसेट्रा फ्रॉम द कंसर्न्ड इंडिविजुअल एज हैविंग सब्सटेंशियल इंटरेस्ट 64 1 2, टैक्सेबल इन द एंड्स ऑफ दैट इंडिविजुअल जिसका सब्सटेंशियल इंटरेस्ट है। दोनों का सब्सटेंशियल इंटरेस्ट होगा, दोनों को सैलरी मिलेगी, तो किसको क्लब होगा, विच एवर इज हायर। स्पाउस को ट्रांसफर किया एसेट एक्सेप्ट हाउस प्रॉपर्टी 64 1 4, सन की वाइफ को एसेट ट्रांसफर किया 64 1 6, ट्रांसफर किसी और को किया बेनिफिट ऑफ स्पाउस 64 1 7, और ट्रांसफर किसी और को किया बेनिफिट ऑफ सन्स वाइफ 64 1 8। 64 1 है माइनर, एंड नाउ 64 2 एचयूएफ। सेक्शन 64 2, ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी टू एचयूएफ एंड सब्सिक्वेंट पार्टीशन।
मिस्टर ए ये इंडिविजुअल है, देखिए जब HUF का अगर आप कंसेप्ट देखोगे ना, HUF का जो कंसेप्ट है उसमें क्या होगा, HUF इज ट्रीटेड एज ए सेपरेट पर्सन फ्रॉम द इंडिविजुअल और इन द आईसीएस दे आर डिफरेंट बिकॉज अकॉर्डिंग टू हिंदू ट्रेडिशन पर्टिकुलरली फैमिली बिजनेस या फैमिली जो भी इनकम अर्न करती है वो पूरी फैमिली की होती है, नॉट फॉर अ पर्टिकुलर इंडिविजुअल। और इसी की वजह से इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने HUF का सेपरेट पर्सन के हिसाब से कंसिडरेशन किया हुआ है। और इसलिए मान लीजिए आई एम ए और मेरा इंडिविजुअल रिटर्न भी मैं अलग से फाइल कर रहा हूं और मेरा एक HUF भी है ए HUF जिसका करता है मिस्टर ए। अभी ए ने क्या किया, उसकी कोई भी एसेट ट्रांसफर की HUF को विदाउट कंसीडरेशन, तो HUF जो है दैट इज टू बी कंसिडर्ड एज रिलेटिव, HUF के लिए मेंबर रिलेटिव है रिलेटेड पर्सन के। तो अगर मिस्टर ए अपनी प्रॉपर्टी विदाउट कंसीडरेशन जैसे स्पाउस को दे रहे हैं, ठीक है 6414 बराबर, अगर सन की वाइफ को दे रहे हैं 6416 तो जैसे क्लबिंग हो रहा है वैसे ही 642 अगर कोई इंडिविजुअल अपनी एसेट विदाउट कंसीडरेशन HUF को ट्रांसफर करते हैं तो क्लबिंग विल बी एप्लीकेबल 642। समझ में आ रहा है? तो यहां पे क्या होगा, बिफोर पार्टीशन आफ्टर पार्टीशन, बिफोर पार्टीशन अभी ये प्रॉपर्टी किसके पास है, बिफोर पार्टीशन HUF के पास। तो ये प्रॉपर्टी जो एसेट ट्रांसफर हुई है उस पर जो भी इनकम होगी, इनकम फ्रॉम सच एसेट, इनकम फ्रॉम सच एसेट क्लब्ड इन द हैंड्स ऑफ ट्रांसफरर मिस्टर ए। समझ में आ रहा है? तो ये क्लब किसको होगा, मिस्टर ए को। बट अभी पार्टीशन हो गया, और एक बात समझ लो, एक बार आपने अपनी एसेट HUF को दे दी, एक बार क्या किया आपने अपनी एसेट जो है वो HUF को ट्रांसफर कर दी, फिर पार्टीशन में आप ऐसे नहीं बोल सकते ये तो मैंने ट्रांसफर की थी मेरी एसेट है चलो लाओ वापस ले दो। एक बार मेंबर ने अपनी प्रॉपर्टी फैमिली को ट्रांसफर कर दिया तो पार्टीशन में जो डिसाइड होगा वैसे ही प्रॉपर्टी का डिस्ट्रीब्यूशन होगा, ओके वैसे ही प्रॉपर्टी का डिस्ट्रीब्यूशन होगा। मान लीजिए पार्टीशन के बाद ये जो प्रॉपर्टी है उसका एक हिस्सा गया मिस्टर ए के पास, एक हिस्सा गया मिसेस ए के पास, एक उसके सन बी के पास, एक इसकी डॉटर सी के पास। ये मेजर है, ये माइनर है। ओके पार्टीशन के बाद ये प्रॉपर्टी के चार हिस्से हुए और ऐसे डिस्ट्रीब्यूट हुआ। तो पार्टीशन से पहले पूरी की पूरी इनकम किसको क्लब होती थी, मिस्टर ए को, क्योंकि वो प्रॉपर्टी किसकी थी, मिस्टर ए। बट जैसे ही प्रॉपर्टी का मतलब HUF का पार्टीशन हो गया और ये प्रॉपर्टी ए को मिली वो किसको टैक्सेबल होगी, ए को ही ऑब्वियसली। जो मिसेस ए को मिली वो भी किसको टैक्सेबल होगी, ऑब्वियसली ए को। क्यों, व्हाई, मिसेस ए कौन है, स्पाउस, स्पाउस को इनडायरेक्ट ट्रांसफर किया। कैसे इनडायरेक्ट,
HUF, HUF to spouse. तो गया तो indirect transfer ना, तो यहां पे क्लब होगा वाइट सेक्शन 64(1)(4) क्लब हो जाएगा. ये तो डायरेक्ट इसको ही होगा ना, डायरेक्ट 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 मेजर सन में क्लबिंग नहीं होगा और माइनर सन में क्या होगा, पेरेंट जिसकी इनकम हायर है. समझ में आ रहा है? इन शॉर्ट पार्टीशन के बाद अगर उसके स्पाउस को कोई प्रॉपर्टी मिलती है तो उसकी इनकम का क्लबिंग इंडिविजुअल में ही होगा. पार्टीशन के पहले तो पूरी की पूरी इनकम, पूरी की पूरी एसेट की इनकम उसी में क्लब होगी जिसने ट्रांसफर किया है. बट पार्टीशन के बाद वाइफ को कुछ भी जाएगा तो उसमें क्लबिंग एप्लीकेबल हो जाएगा. मेजर सन में तो क्लबिंग आता नहीं है यहां पे. इज इट क्लियर विथ HUF? You can note down this. चलो, तो ये था ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी टू HUF और HUF का सब्सिक्वेंट पार्टीशन. देखो यहां पे प्रोविजन लिखा हुआ है, ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी ऑफ HUF एंड सब्सिक्वेंट पार्टीशन बिफोर क्लबिंग इनकम फ्रॉम कन्वर्टेड प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी ट्रांसफर फॉर लेस देन एडिक्वेट कंसिडरेशन. HUF ट्रांसफरर, इनकम फ्रॉम कन्वर्टेड प्रॉपर्टी रिसीव्ड बाय स्पाउस ऑफ द ट्रांसफरर, स्पाउस ट्रांसफरर. लेस देन एडिक्वेट कंसिडरेशन करेंगे तो ऐसा होगा. बीच में एग्जाम्पल एक दो है वो बाद में करेंगे, अभी जो HUF का टॉपिक है वो करते हैं. मिस्टर सार्थक, अब देखिए HUF का टॉपिक कभी नहीं पूछा गया था, पहली बार May 22 में पूछ लिया. तो कई बार ऐसा फोकस होता है कि जो टॉपिक कभी नहीं पूछा गया हो वो कॉर्नरिंग करके उस पर केस क्वेश्चन बना के पूछ लेते हैं. मिस्टर सार्थक इज ए मेंबर ऑफ HUF, इट कंसिस्टिंग ऑफ हिमसेल्फ विथ हिज वाइफ जूही, मेजर सन अर्जुन, माइनर डॉटर अदिति. ये मैंने एग्जाम्पल दिया वैसा ही एग्जाम्पल है. देखो, सार्थक ट्रांसफर्ड हिज प्रॉपर्टी एक्वायर्ड थ्रू हिज पर्सनल इनकम टू HUF विदाउट कंसिडरेशन. तो सार्थक ने पहले क्या किया, सिमिलर एग्जाम्पल है. अब देखिए एक ही समय में दोनों करना है तो ये क्या करेंगे, हाफ ईयर में बिफोर पार्टीशन, फिर हाफ ईयर में पार्टीशन करेंगे और फिर आफ्टर पार्टीशन. तो एक ही ईयर में आपको दोनों टॉपिक पूछ लेंगे. तो सार्थक ने क्या किया, HUF को प्रॉपर्टी ट्रांसफर की विदाउट कंसिडरेशन. हाँ ठीक है,
On 1st October, HUF partition and such property being divided equally. Net annual value of the property is 1 lakh. Uski NAV hai 1 lakh. Aur wahan pe bhi NAV diya, NAV. House property transfer. Sir, ye deemed ownership ka wala question nahi aayega. Kya house property transferred? Kaun hai? Spouse hai kya? Minor hai kya? HUF hai. HUF mein deemed owner nahi aata. Theek hai? हाँ तो सार्थक ने अपनी प्रॉपर्टी एचयूएफ को ट्रांसफर की जिसकी एन ए वी 1 लाख. एनएवी में से क्या माइनस होगा? स्टैंडर्ड डिडक्शन 30% ऑब्वियसली. तो हाउस प्रॉपर्टी इनकम अभी ये 70 में से हाफ ईयर, मतलब यहां पे अगर आप देखोगे बिफोर पार्टीशन ओके दैट इज 1/4/23 से लेके 30 September 23 बिफोर पार्टीशन. तो रुपीज 35,000 बिफोर पार्टीशन. ये 35,000 कैसा आया? बोले हाफ, इसका हाफ 6 months करेंगे ना. तो 35,000 किसको टैक्सेबल होगी? मिस्टर सार्थक को. फिर आफ्टर पार्टीशन क्या हुआ? आफ्टर पार्टीशन ये जो 35,000 है दैट इज डिवाइडेड इक्वली बिटवीन सार्थक जूही और कौन है? अर्जुन आदिति. ये तो मेजर है ना. ओके आदिति माइनस. अभी सभी को कितना मिलेगा? 35,000 डिवाइडेड 4 8750 8750 8750 8750. देखो यहां पे ये तो सार्थक को ही मिलेगा बट ये मिसेज जूही को जो मिला है वो भी सार्थक को मिलेगा. अभी जूही की इनकम कहीं दी, कुछ दी नहीं है तो अज्यूम कर लेते हैं कि सार्थक की इनकम ही हायर है तो माइनर भी कहां पे टैक्सेबल होगा? हाँ ये अर्जुन है वो अर्जुन में टैक्सेबल होगा. मतलब अर्जुन की इनकम है वो सिर्फ अर्जुन को टैक्सेबल होगी बाकी सब कहां पे आएगा? सार्थक. बट वन मोर थिंग, ये जो माइनर है ना इसमें 1500 माइनस करना पड़ेगा. थर्टी फाइव. फिर यहां पे अगर आप देखोगे ये दोनों को कहां पे टैक्सेबल होगा? सार्थक की इनकम और जूही की इनकम. और फिर आपको क्या करना है? 25% शेयर ऑफ अदिति बीइंग 25% वुड बी इंक्लूड इन टोटल इनकम ऑफ सार्थक हूज इनकम इज हायर बिफोर कंसीडरिंग हायर सच पेरेंट वुड बी एंटाइल्ड टू एग्जेम्पशन ऑफ 1500. 25% ऑफ सार्थक मेजर सन तो उसको टैक्सेबल हो जाएगा. डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्रॉपर्टी इनकम इज नॉट ए ट्रांसफर बाय वे ऑफ कैपिटल गेन. तो यहां पे अभी इन द एब्सेंस ऑफ इंफॉर्मेशन यहां पे टैक्स इंप्लीकेशन ही बताना था तो ये बता दिया हम. क्लियर है? तो प्योरली एचयूएफ का जो 64.2 है 64.2 वो आपको पूछ लिया. चलो इतना क्लियर है. नेक्स्ट नाउ कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं एक बार. एक नोट नंबर 5 मैंने पेंडिंग रखी थी
ओके okay, वो अभी हम करते हैं, नॉट नंबर फाइव जो पेंडिंग रखी थी वो। उससे पहले कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट टू बी केप्ट इन माइंड, इनकम फ्रॉम एक्रीशन ऑफ प्रॉपर्टी ट्रांसफर और एक्युमुलेटेड इनकम ऑफ दी प्रॉपर्टी, इनकम अराइजिंग फ्रॉम ट्रांसफर टू बी क्लब, ये तो मैंने आपको समझा दिया, ओरिजिनल एसेट उसकी इनकम क्लब होगी, ओरिजिनल एसेट कन्वर्ट किया एसेट उसकी इनकम क्लब होगी, ओरिजिनल एसेट पे एक्रीशन मिला लाइक बोनस और वो एक्रीशन या बोनस पे इनकम मिली वो क्लब नहीं होगी, ओरिजिनल इनकम या कन्वर्टेड इनकम पे कन्वर्टेड एसेट पे इनकम मिला वो इनकम पे इनकम मिला तो वो क्लब नहीं होगा, ठीक है, सो दैट यू वेरी वेल नो वो क्लब नहीं होगा। और इनकम में लॉसेस भी आएंगे तो इनकम क्लब होगी तो लॉसेस भी क्लब हो सकते हैं, जरूरी सिर्फ इनकम क्लब हो तो ऐसा लॉसेस कैसे क्लब होगा, अभी माइनर के नाम पे बिजनेस किया और लॉस हुआ तो माइनर का प्रॉफिट आप क्लब करोगे तो माइनर का लॉस भी क्लब करना पड़ेगा तो उसका सेटअप मिल जाएगा आपको, यस, तो नेगेटिव इनकम भी आ जाएगी। रिकवरी ऑफ टैक्स सेक्शन 65 से लेके 64 या इनकेस ऑफ 27 डीम्ड ओनरशिप, इनकम फ्रॉम ट्रांसफर एसेट इंक्लूडेड इन टोटल इनकम ऑफ ट्रांसफर, इन दिस केस एक्चुअल रिसिपिएंट ऑफ इनकम इज लायबल टू पे प्रोपोर्शनल टैक्स एट्रिब्यूटेबल इन रिस्पेक्ट ऑफ इनकम इंक्लूडेड इनकम ऑफ ट्रांसफर, फॉर दिस पर्पज नोटिस विल बी इश्यूड बाय ईओ, इन अदर वर्ड एसेसिंग ऑफिसर इज पावर टू रिकवरी ऑफ टैक्स फ्रॉम पर्सन टू हुम इनकम एक्चुअली अक्रूड। तो 65 ने पावर दिया है कि भले इनकम किसी के भी बैंक अकाउंट में हो रही है, क्लब किसको हो रहा है, तो भी मिस्टर ऐसे नहीं बोल सकते ये तो मिसेज एक ही है उसको नोटिस भेजो, बोले नहीं हमारे पास पावर है 65 में, क्योंकि आपको क्लब हो रही है तो आपसे हम रिकवर करेंगे टैक्स। ओके, मोड ऑफ कंप्यूटेशन ऑफ इनकम लायबल टू बी क्लब, कंप्यूटेशन ऑफ इनकम, द इनकम विच इज क्लब शैल बी फर्स्ट कंप्यूटेड इन टर्म्स ऑफ रिसिपिएंट एंड ऑल एक्सपेंडिचर रिलेटेड टू सच इनकम अलाउड एज ए रिस्पेक्टिव प्रोविजन, देन नेट इनकम विल बी क्लब। देखिए यहां पे क्लबिंग हुआ तो मैंने क्या किया, समझो अभी हमने जो एचयूएफ का एग्जाम्पल किया बराबर, तो उसमें हमने क्या किया, पहले एचयूएफ की इनकम कैलकुलेट कितना 1 लाख, फिर उसको डिडक्शन मिला 30,000 कितना 70, फिर 70 को बाइफरकेट किया फिर नेट आया और फिर नेट क्लब होगी। तो कहने की बात है पहले जिसकी इनकम मिल रही है उसको इनकम कंसिडर कर लो, डिडक्शन कर लो, नेट आउट कर लो, नेट इनकम आ जाए ना उसके बाद क्लबिंग अप्लाई करो। फॉर एग्जाम्पल 24 हाँ वही किया अभी स्टैंडर्ड डिडक्शन क्लबिंग हेड, बाय द वे ये किस हेड में टैक्सेबल होगा, इनकम शैल फर्स्ट बी कंप्यूटेड इन टर्म्स ऑफ रिसिपिएंट देन क्लबिंग शैल बी मेड हेड वाइज क्लबिंग होगा, लाइक बैंक इंटरेस्ट है तो अदर सोर्स में, ओके तो हेड वाइज वो क्लब हो जाएगा। डिडक्शन अंडर चैप्टर 6A 80C से लेके 80U के डिडक्शंस, इफ क्लब इज एलिजिबल फॉर 80C टू 80U इनकम मतलब डिडक्शन, then such deduction will be allowed in the hands of person in whose hands income is clubbed. If interest on saving bank account of the minor is clubbed, 64(1)(a) अब देखिए अगर आप minor के नाम पे saving account है और उसमें interest मिल रहा है तो वो club किया तो 1032 में 15 तो minus करोगे, फिर net आपने क्या किया other source में interest लिखा, अभी interest on saving में एक deduction मिलता है 80TTA 10,000, ओके तो वो 10,000 का डिडक्शन आप क्लेम कर सकते हो जिसमें क्लब हुआ है, क्लब इनकम जिस पर्सन के हाथ में क्लब हुआ है वो डिडक्शन क्लेम कर सकता है। ओके चलो यहां पे एक नॉट नंबर 5 पेंडिंग थी और वो क्या है,
ये किसके लिए है? सेक्शन 6414, 6416 दोनों के लिए. मतलब इंडिविजुअल ने स्पाउस को ट्रांसफर किया, सेक्शन 6414, या ट्रांसफर किसको किया? इंडिविजुअल ने ट्रांसफर किया सन्स वाइफ. ट्रांसफर एसेट सेक्शन 6416. ओके, ये दोनों केसेस में ये कॉमन एप्लीकेबल है. देखिए, हमने पहले भी बताया था कि मान लीजिए इंडिविजुअल है मिस्टर ए, उसने मिसेस ए को 15 लाख रुपीस दी, कैश दिया. अभी कैश था, हाउस प्रॉपर्टी परचेस किया वाइफ ने, तो हाउस प्रॉपर्टी जो भी रेंट होगा वो क्लब होगा 6412 में, 6414 में. यस, मान लीजिए 15 लाख कैश दिया, कैश से वाइफ ने क्या किया? बोले बैंक में डिपॉजिट कर दिया एफडी, एफडी पे मिला इंटरेस्ट, क्लब होगा? क्लब होगा ऑब्वियसली. अभी वो सभी इनकम की बात नहीं हो रही है, वो तो 6414 में हो ही जाएगा. अभी बात हम कर रहे हैं बिजनेस की. किसकी बात कर रहे हैं? बिजनेस. मिस्टर ए ने मिसेस ए को 15 लाख रुपीस दिया, जो मिसेस ए ने बिजनेस में इन्वेस्ट किया. ओके, बिजनेस में इन्वेस्ट करने के बाद क्या मिलेगा? प्रॉफिट. तो क्या वो प्रॉफिट क्लब होगा? यस. ऐसे कैसे क्लब होगा? बिजनेस है, पैसे कहां से आ रहे हैं? पैसे कहां से आ रहे हैं? हाँ, तो फिर जो भी प्रॉफिट होगा वो क्लब हो जाए. समझ में आ रहा है? बट बिजनेस में एक और बात होती है. एक्चुअली आप कैसे बोलोगे कि पैसा मिस्टर ए का ही है? बोले इन्हें दिया ना पैसा. तो इसमें ऐसा भी हो सकता है कि मिसिस ए ने खुद का पैसा भी थोड़ा लगाया हो, ए का भी लिया हो, फिर प्रोपोर्शनेट करना पड़ेगा. तो प्रोपोर्शनेट करे तो कैसे करें? चलो, तो यहां पे हम कंसीडर करते हैं, मिस्टर ए से आपने कैश लिया 15 लाख और खुद का पैसा लगाया 10 लाख. ऐसा करके आपने कैपिटल इंट्रोड्यूस की बिजनेस में 25 लाख. फॉर एग्जांपल फिनेंशियल ईयर 22-23, यहां पे बात करते हैं कैपिटल एज ऑन 1/4/22, लास्ट ईयर की बात हो रही है. ओके, गलती नहीं की. हाँ, 22-23 ही है, हमारा ईयर 23-24 है, पता है, वो बाद में आएगा. ठीक है, इतना क्लियर है. अभी इस ईयर में प्रॉफिट हुआ कितना हुआ? बोले प्रॉफिट हुआ 5 लाख. चलो, जो आप बोलो. ठीक है, तो ये 5 लाख जो हैं, वो हो जाएगा क्लब्ड इन दी हैंड्स ऑफ ए. पूरा का पूरा 5 लाख होगा क्या क्लब? तो कितना होगा क्लब? प्रोपोर्शनेट. तो यहां पे क्लबिंग कैसे होगा? तो इसका आपको प्रोपोर्शनेट करना पड़ेगा कि 1 अप्रैल, बाय द वे, आप ये प्रॉफिट कैसे अर्न करोगे? बोले कैपिटल इंट्रोड्यूस किया ना उससे. मतलब कैपिटल, मतलब देखो हम तो यहां पे कैपिटल कैसे कंसीडर करेंगे? तो बोले पूरे साल वो कैपिटल रहनी चाहिए. मतलब फर्स्ट डे ऑफ द ईयर में जो भी कैपिटल होगी उसी के बीच, क्योंकि कैपिटल तो बदलती रहती है. अभी मान लीजिए मई में भी कुछ दिया, फिर जून में भी दिया, फिर विड्रॉ कर लिया, तो भी फिर तो आपको डे वाइज कैलकुलेट करना पड़ेगा इंटरेस्ट की तरह, या मंथ वाइज. तो ये प्रैक्टिकली फिजिबल नहीं है. तो ये सिंपलिसिटी के लिए हम कंसीडर कर लेते हैं, बाइफरकेशन करने के लिए. जिस फाइनेंशियल ईयर का प्रॉफिट हुआ है उस फाइनेंशियल ईयर का फर्स्ट डे ऑफ द प्रीवियस ईयर 22-23, फर्स्ट डे, 1 अप्रैल 22, तब ये 25 लाख का प्रोपोर्शन कैसा था? बोले मिस्टर ए का प्रॉफिट था, मतलब कैपिटल था 15 लाख, तो इसको मिलेगा 5 लाख में प्रोपोर्शनेट 15/25, और मिसिस ए को टैक्सेबल होगा 5 लाख इंटू 10/25, 3:2 रेशियो. तो रुपीज 3 लाख क्लब होगा मिस्टर ए में, रुपीज 2 लाख
टैक्सेबल होगा मिसिज ए को. समझ में आ रहा है? अभी मिसिज ए ने क्या किया, 5 लाख का प्रॉफिट हुआ, उसमें से विड्रॉ कुछ नहीं किया, ये प्रॉफिट फिर से री इन्वेस्ट किया बिजनेस में. तो नेक्स्ट ईयर पे जाते हैं, फाइनेंशियल ईयर 23-24. मुझे बताओ 1/4/23 में कैपिटल कितनी होगी? 30 लाख. ये 5 लाख जो प्रॉफिट हुआ ना, वो री इन्वेस्ट किया. समझ में आ रहा है? तो कितना होगा कैपिटल? 30 लाख. अब इसमें मिला 6 लाख का प्रॉफिट, ये 6 लाख कैसे क्लब होगा? एक बात बताओ मुझे, हाँ, इनकम ऑन इनकम क्लब नहीं होगी. तो मिस्टर ए ने मिसिज ए को कितना रुपीस दिया है? 15. फर्स्ट अप्रैल 22 में भी 15, फर्स्ट अप्रैल 23 में भी 15, 15 का 15 ही है. ओके, तो यहां पे इसका बाइफरकेशन होगा, मिस्टर ए 6 लाख इंटू 15, तो 15/30 3 लाख, और यहां पे मिसेज ए 6 लाख, 15/30 3 लाख. इन शॉर्ट कहने की बात है, सिर्फ जो मिस्टर ए ने दिया है वही काउंट करेंगे, जो प्रॉफिट हुआ है बिजनेस में उसको काउंट नहीं करना है फॉर द पर्पस ऑफ कैपिटल ऑफ मिस्टर ए या ट्रांसफरर. समझ में आ रहा है? तभी स्टेप्स पे वापस आ जाओ. कैसे करना है अभी थियरी पढ़ते हैं, प्रैक्टिकल करने के बाद. इसमें देखो क्लबिंग ही किया और कुछ किया नहीं है, नॉर्मल क्लबिंग का प्रोविजन है वही है, बट यहां पे सिर्फ आपको एक कंडीशन क्या याद रखनी है, फर्स्ट डे ऑफ द प्रीवियस ईयर है ना, उसमें कैपिटल कितना है उसी प्रोपोर्शन में आए. सर अगर अगर मान लीजिए हस्बैंड ने 2 अप्रैल को गिफ्ट मतलब कैपिटल दिया तो बोलो काउंटिंग करना है. अरे बट 2 अप्रैल 364 डेज तो इन्वेस्ट रहा ना, वो फर्क नहीं पड़ेगा इन बिटवीन क्या हुआ. बोले फर्स्ट डे में कितना कैपिटल है उसी प्रोपोर्शन में क्लबिंग होगा. समझ में आ रहा है? फाइंड आउट टोटल इन्वेस्टमेंट ऑफ ट्रांसफरी इन द बिजनेस ऑफ फर्म ऑन फर्स्ट डे. सबसे पहले आपको क्या करना है, जिस ईयर की आप बात कर रहे हो ना उसका फर्स्ट डे का टोटल कैपिटल पहले अराइव करो. तो मैंने पहले वो किया 25 लाख, इस ईयर में 30 लाख, एज्यूमिंग नो विड्रॉल. ओके, फाइंड आउट अमाउंट इन्वेस्टेड बाय ट्रांसफरी आउट ऑफ एसेट ट्रांसफर विदाउट कंसिडरेशन टू हर. इसमें से ये 25 लाख में से विदाउट ट्रांसफर विदाउट कंसिडरेशन वाला स्पाउस में से या फादर इन लो मदर इन लो से कितना मिला? बोले 15 लाख. फाइंड आउट टैक्सेबल इनकम ऑफ ट्रांसफरी, फाइंड आउट इंटरेस्ट इनकम. चलो तो इंटरेस्ट या ट्रांसफरी की इनकम कैलकुलेट कर ली, प्रॉफिट वॉट एवर, और फिर इस स्टेप्स के अकॉर्डिंग आप कंसिडर करोगे प्रोपोर्शनेटली टैक्सेबल होगा. तो ये प्रोपोर्शन पे हम जा रहे हैं. इन शॉर्ट आपका ड्यूरिंग दियर जो भी प्रॉफिट होगा उसमें आपको करना क्या है, तो बोले फर्स्ट डे ऑफ द प्रीवियस ईयर में जो भी कैपिटल होगा उस कैपिटल के प्रोपोर्शन में आप डिस्ट्रीब्यूट कर दो, और फिर सेकेंड ईयर आएगा तो सेकेंड ईयर में भी प्रॉफिट ऑन प्रॉफिट क्लब नहीं होगा, वो प्रॉफिट जो भी मिला वो कैपिटल में रहेगा. ओके, अगर इन्वेस्ट नहीं किया तो, मतलब रीइन्वेस्ट किया और विड्रॉ नहीं किया तो. चलो ये जो हमने नोट नंबर 5 किए ना उसको लेके एक सम कर लेते हैं पहले. एग्जाम्पल नंबर 15. मिस्टर वैभव स्टार्टेड प्रोप्राइटरी बिजनेस ऑन 1/4/22 विद अ कैपिटल ऑफ 5 लाख, इनकर्ड लॉस ऑफ 2 लाख ड्यूरिंग 22-23. चलो वैभव
वैभव 1422 कैपिटल 5 लाख और फाइनेंशियल ईयर 22-23 क्या हुआ लॉस हुआ कितना 2 लाख तो भी क्लोजिंग कैपिटल कितनी होगी 3 लाख हो गया ना अभी तो ओके ये लॉस क्लबिंग होगा बोले नहीं होगा इसका ही है अभी तो पैसा आया ही नहीं कहीं से तो ये लॉस तो उसी को क्लब तो बात नहीं करते बट ये लॉस जो है वो मिस वैभव का ही लॉस होगा और वो कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा नेक्स्ट ईयर ओवरकम फाइनेंशियल पोजीशन इज वाइफ मिसेस वैशाली सॉफ्टवेयर इंजीनियर गेव गिफ्ट हर बार ऐसा करिए बस हस्बैंड ही गिफ्ट देंगे वाइफ भी देते तो वाइफ ने गिफ्ट दिया कब ऑन 1/4/23 5 लाख इसका मतलब 1/4/23 में ये जो 3 लाख आया मतलब वो तो उसका खुद का कैपिटल है प्लस वैशाली उसने 5 लाख दिए टोटल कैपिटल हो गई 8 लाख और इमीडिएटली इन्वेस्टेड इन बिजनेस मतलब फर्स्ट लीड को इन्वेस्ट किया और उससे प्रॉफिट हुआ 4 लाख इसका मतलब वाइफ के पैसे से बिजनेस करना चाहिए प्रॉफिट होगा ओके चलो ना खुद के पैसे से लॉस हुआ हाँ तो 4 लाख तो अभी ये 4 लाख में क्लब कैसे होगा व्हाट यू आर सपोज टू डू फर्स्ट डे ऑफ द प्रीवियस ईयर में फर्स्ट डे ऑफ द प्रीवियस ईयर ओके वाइफ का कितना है तो वैशाली को कितना क्लब होगा बोले आउट ऑफ 4 लाख वैशाली का है 5 लाख आउट ऑफ 8 अब ये 8 करना 3 करना वरना भूल जाओगे बोले 5 लाख खुद का 5 लाख 50-50 कर लो ऐसे नहीं 2 लाख का लॉस हुआ तो माइनस कौन करेगा कैपिटल तो डाउन होगी कि नहीं होगी हाँ इसलिए लास्ट ईयर का हमने कैलकुलेशन किया और वैभव 4 लाख और उसका 3/8 ओके तो यहां पे वैभव को सिर्फ 150 होगा जबकि वाइफ को कितना क्लब होगा 250 Is it clear? So income to be clubbed in the ends of Vaishali will be 250. और रही बात वैशाली ने गिफ्ट दिया तो वो गिफ्ट टैक्सेबल नहीं होगा क्यों क्योंकि रिलेटिव है और रिलेटिव से गिफ्ट मिलता है वो टैक्सेबल नहीं होता एग्जेम्प्ट है क्लियर इतना ही है बट आपको याद क्या रखना है जब बिजनेस करेंगे तो फर्स्ट डे की कैपिटल में प्रोपोर्शन फर्स्ट डे की कैपिटल में प्रोपोर्शन इसका मतलब अगर 2 अप्रैल में देंगे तो वो काउंट नहीं करना है एक और टॉपिक लास्ट टॉपिक हियरी क्वेश्चन नंबर 2 ब्रीफली एक्सप्लेन एग्जांपल विद द मीनिंग ऑफ क्रॉस ट्रांसफर देखिए ऊपर हमने जितने भी प्रोविजन देखे थे आप प्रोविजन में एक बार देख लो क्या होगा ट्रांसफर टू स्पाउस डायरेक्टली इनडायरेक्टली ट्रांसफर टू सन्स वाइफ डायरेक्टली इनडायरेक्टली तो यहां पे जो भी आप ट्रांसफर ऑफ एसेट करोगे दैट कैन बी डायरेक्ट और इट कैन बी इनडायरेक्ट डायरेक्ट में क्या होगा मिस्टर ए ने स्ट्रेट अवे मिसेज ए को ट्रांसफर किया ओके जबकि मिस्टर बी को दिया और मिस्टर बी ने मिसेस ए को ट्रांसफर किया तो ये हुआ इनडायरेक्ट तो फिर क्रॉस ट्रांसफर क्या होता है देखिए लॉजिकली स्पीकिंग अगर मिस्टर ए मिसेस ए को ट्रांसफर करेंगे
तो फिर तो क्लबिंग एप्लीकेबल हो ही जाएगा, उसको पता है। अगर मिस्टर या मिसेज ए को ट्रांसफर करेंगे तो क्लबिंग हो ही जाएगा, पता है। और मिस्टर बी जो है वो मिसेज बी को ट्रांसफर करेंगे तो मिस्टर बी को क्लब हो जाएगा। बोले काम करते हैं, क्या करें, मिस्टर ए मिसेज बी को ट्रांसफर कर देंगे, मिस्टर बी मिसेज ए को ट्रांसफर कर देंगे, ओके, क्रॉस ट्रांसफर। और ये अरेंजमेंट ऐसे होगा, ये इन दोनों ने मिक्स करके किया होगा। कैसे कि मैं सीधे सीधे ट्रांसफर नहीं कर सकता। अभी समझ लेते हैं, ये दोनों ब्रदर्स हैं, मिस्टर ए एंड मिसेस बी, मिस्टर बी, ओके, हाँ। तो ये दोनों ब्रदर्स हैं, अभी वो सीधा सीधा ट्रांसफर करेंगे अपनी अपनी वाइफ को तो क्लबिंग हो जाएगा। और यहां पे क्लबिंग में देखो ऐसा कहीं पे है कि आप किसी और को ट्रांसफर करोगे तो क्लबिंग, मतलब यहां पे रिलेटिव जो है, रिलेटिव में भी वो जो नियर मोस्ट है, एचयूएफ है, स्पाउस है, सन्स वाइफ है, ओके, माइनर है, उन सभी के केस में होगा। ब्रदर्स वाइफ नहीं है। अरे देखिए, आप किसी को थर्ड पार्टी को देंगे तो बोलेंगे उसको तो गिफ्ट टैक्सेबल हो जाएगा, ओके। तो मिस्टर ए ने क्या किया, मिस्टर बी ने, कि भाई मुझे जो ट्रांसफर करना है वो आप क्रॉस ट्रांसफर कर देते हैं, जिससे क्या होगा, क्लबिंग होगा नहीं। अब ये ट्रेस करना डिफिकल्ट होता है, क्रॉस ट्रांसफर को ट्रेस करना, क्योंकि यहां पे सीधे सीधे ट्रांसफर होता नहीं है। तो मिस्टर ए ने मिसेस बी को ट्रांसफर किया, अभी मिसेस बी तो स्पाउस है नहीं, ना ही माइनर डॉटर है, ना ही माइनर यू कैन से चाइल्ड है, तो इन दोनों के बीच में क्लबिंग हो ही नहीं सकता। ना ही मिस्टर बी ने ट्रांसफर किया मिसेस ए को तो क्लबिंग हो सकता है। बट अगर डिपार्टमेंट को पता चला कि ये क्रॉस ट्रांसफर हुआ है, बोले इसने कितना ट्रांसफर किया, बोले इसने भी 5 लाख ट्रांसफर किया है, इसने भी 5 लाख ट्रांसफर किया है, ट्रांसफर कब हुआ है, बोले इसने भी अप्रैल में किया है, इसने भी अप्रैल, ऐसा कैसे कोइंसिडेंस हो सकता है, ऐसा तो कोइंसिडेंस हो ही नहीं सकता कि सेम अमाउंट सेम मंथ में एक दूसरे की वाइफ को ट्रांसफर करेंगे, ऐसा क्यों होगा भाई, ओके, ऐसा कोइंसिडेंस हो नहीं सकता, ये जानबूझ के किया हुआ ट्रांसफर है। इसीलिए मिसिस ए को ये जो भी पैसा मिला, उसकी जो भी इनकम है, वो मिस्टर ए को क्लब होगी, और मिसिस बी को जो भी इनकम मिली, जो भी पैसा मिला, वो मिस्टर बी को क्लब होगा, भले ही ट्रांसफर। तो यहां पे हमें कंसीडर कर लेना है डीम्ड ट्रांसफर, ऑब्वियसली ऐसा नहीं बोल सकते मिसिस ए को जो इनकम मिली वो मिस्टर बी को क्लब करो, नहीं, ओके, इट इज ए इनडायरेक्ट ट्रांसफर वाया मिस्टर बी। तो ऐसा कोई भी क्रॉस ट्रांसफर इसमें होगा क्या, रिस्पेक्टिव स्पाउस की इनकम रिस्पेक्टिव स्पाउस में क्लब हो जाएगी, समझ में आ रहा है, ओके। और यहां पे मिसेज ए के लिए क्या हो जाएगा, ए टीम्ड ट्रांसफरर, और मिसेज बी के लिए जो इनकम है उसके लिए मिस्टर बी क्या हो जाएगा, टीम्ड ट्रांसफरर, ओके, चलो। तो उसका और ऐसा एक केस स्टडी हुआ था यहां पे, इन केस क्रॉस ट्रांसफर ए मेक्स गिफ्ट 50,000 टू वाइफ ऑफ हिज ब्रदर बी फॉर परचेज ऑफ हाउस साइमल्टेनियसली बी टू एज माइनर सन, ओके, ऐसा कुछ भी हो सकता है। तो द इनकम फ्रॉम एसेट ट्रांसफर वुड बी एसेस इन द हैंड्स ऑफ डीम्ड ट्रांसफरर इफ द ट्रांसफर आर सो इमीडिएटली कनेक्टेड फॉर्म ए पार्ट ऑफ सिंगल ट्रांजेक्शन, ऐसा लगेगा दोनों ट्रांजेक्शन के ऊपर से कि दोनों एक ही ट्रांजेक्शन के दो पार्ट हैं। ऐसा हुआ था सीआईटी वर्सेस केशव जी मोरारजी के केस में, जहां पे दो ट्रांजेक्शन ऐसे इंटरकनेक्टेड थे कि वो टैक्स इवेट कर रहे थे, और डिपार्टमेंट को पता चला कि आप ऐसे कर रहे हो, तो वहां पे क्या किया, रिस्पेक्टिव क्लबिंग एप्लीकेबल हो गया। तो इसका भी एक एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल 16, क्रॉस ट्रांसफर। मिस्टर वासुदेवन गिफ्टेड सम ऑफ 6 लाख टू हिज ब्रदर्स वाइफ, वासुदेवन और उसका ब्रदर,
इसने गिफ्ट किया 6 लाख ब्रदर्स वाइफ ऑन 14 जून 23। ये कब हुआ? 14 जून 23 और ऑलमोस्ट सिमिलर टाइम के आसपास हिज ब्रदर गिफ्टेड 5 लाख टू वसुदेवन्स वाइफ। एक बात समझ लो, यहां पे फिगर सेम नहीं है तो फिर जितना सेम होगा ना उतना ही क्लब होगा। 5 लाख ये 6 लाख 1 लाख ज्यादा किया, ठीक है वो बड़ा भाई 1 लाख ज्यादा दे दिया, कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है, बट वो क्लब नहीं हुआ। यहां पे 5 लाख क्रॉस ट्रांसफर क्या है, 5-5 का कॉमन है तो 5 लाख क्लब हो जाएगा, मतलब 5 लाख क्लब नहीं होगा, 5 लाख तो एसेट है, 5 लाख के एसेट के जो इनकम होगी वो क्लब होगी। The gifted amount invested in fixed deposit by Mrs. Vasudevan and his brother's wife. Transfer and nature of cross transfer accordingly income of asset would be taxable in the hands of deemed transferer. क्योंकि ये दोनों transfer intimately connected है. If two transactions are interconnected are part of same transaction in such a way that circumstances method are डिवाइस टू इवेट द टैक्स, टैक्स चोरी करने के लिए किया गया है ये कारनामा है, ठीक है। ऐसा सिमिलर डिसीजन दिया था सीआईटी वर्सेस केशव जी मुरारजी के केस में। इंटरेस्ट इनकम ऑफ मिसेज वसुदेवन इन फॉर्म ऑफ इंटरेस्ट डिपॉजिट अप टू द वैल्यू ऑफ 5 लाख। ओके, तो यहां पे मान लीजिए इसको 6 लाख पे इंटरेस्ट मिला 12% के हिसाब से। ओके, तो 6 लाख नहीं, सिर्फ 5 लाख दोनों ने ट्रांसफर किया है तो 5 लाख पे इनकम ऑन 5 लाख टू बी क्लब। ये किसको क्लब होगा? इसको। यहां पे सेम भी इनकम ऑन 5 लाख। ये इसको क्लब हो जाएगा, समझ में आ रहा है? डीम ट्रांसफरर। हाँ, तो अभी हम देखेंगे यहां पे थ्योरी पूरी हमने कर ली। वंस अगेन अगर आप यहां पे देखोगे तो जैसे हमने माइनर की इनकम क्लब की थी उसमें मैंने आपको एक ये चार्ट करवाया था, क्या 64-1 है माइनर में, सबसे पहले दोनों की इंडिपेंडेंट इनकम आएगी, फिर 60 का क्लबिंग, 61 का क्लबिंग, 64-1-2 का क्लबिंग, 64-1-4 का क्लबिंग, 64-1-6-7-8 सभी का क्लबिंग कर दो। ओके, इवन 64-2 का भी क्लबिंग कर दो, ये सब क्लबिंग हो जाने के बाद ओके माइनर की इनकम क्लब होगी। तो अभी हम यहां पे ऐसे बिगर क्वेश्चन करेंगे। इसमें एक और बात, एक्स्ट्रा जो यहां पे पूरे टॉपिक में कहीं पे नहीं दिया है, ओके, टैक्सेशन ऑन इनकम ऑफ स्त्री धन और पिन मनी। ओके, देखिए एक बात समझो, मिस्टर ए ने कुछ भी एसेट ट्रांसफर की स्पाउस को और वो इनकम जो है वो मिस्टर ए को क्लब हो जाएगी। बट कई बार क्या होता है, मान लीजिए मिस्टर ए ने मिसेस ए को घर खर्च के लिए जो भी रुपीस दिए उसमें से अभी ऑब्वियसली कई सारे लेडीज का ये होता है
कोरोना में देखा होगा आपने, ठीक है, कहां कहां से निकालते हैं पता नहीं, ठीक है, कि जो भी मंथली इनकम मिलती है, पॉकेट मनी है वॉट एवर, ओके, घर खर्च के लिए या खुद अर्न करते हैं वॉट एवर, उसमें से थोड़ा थोड़ा बचा के रखते हैं, ओके, और वो सालों से स्टोर कर रहे और फिर एक साथ 10 लाख 15 लाख 20 लाख हुआ, कहीं पे इन्वेस्ट किया और फिर इनकम मिल रही है, तो वो इनकम जो है वो क्लब नहीं होगी, वो उसकी खुद की इनकम है, ओके, स्त्रीधन या पिन मनी, स्त्रीधन या पिन मनी, ओके, दैट इज नॉट, उस पे कोई भी इनकम होती है तो वो क्लबी भी क्लबिंग, नो क्लबिंग, उस पे क्लबिंग होने वाला नहीं, याद रखना। ऐसा भी एक टॉपिक कहीं पे पूछा था, स्त्रीधन या कहीं पे तो था, ये देखो January 21 एग्जाम्पल 19, मिस्टर गुप्ता एंड हिज वाइफ मिसेस गुप्ता आर पार्टनर इन ए पार्टनरशिप फॉर्म हैविंग 25% शेयर्स ईच ड्यूरिंग द ईयर फॉर्म पेड 250 टू रेमुनरेशन अपार्ट फ्रॉम दिस दे प्रोवाइड इंफॉर्मेशन सैलरी रिसीव्ड बाय मिस्टर गुप्ता फ्रॉम हिज एम्प्लॉयर 1250 तो चलो मिस्टर गुप्ता की सैलरी है 1250 सैलरी रिसीव्ड है कंप्यूटेड नहीं है 50,000 डिडक्शन भूलना मत तो 12 लाख इंटरेस्ट ऑन फिक्स डिपोजिट अर्न बाय मिसेस गुप्ता ने अर्न किया है फिक्स डिपोजिट ये फिक्स डिपोजिट कहां से ली बोले उसका जो स्त्रीधन था उसमें से स्त्रीधन में से कोई भी डिपोजिट हो उसका कोई भी इंटरेस्ट हो एग्जाम नहीं वो क्लब नहीं होगा टैक्सेबल तो होगा एग्जाम कहां से हो गया टैक्सेबल क्लब नहीं होगा ओके तो वो मिसेस गुप्ता को ही टैक्सेबल होगा चलो ये हो गया अभी माइनर बाद में माइनर को सबसे लास्ट अभी बच्चे की बात में आती है ना पहले आपस में एडजस्टमेंट कर लो ठीक है बाद में बच्चे करना मतलब बाद में बच्चे की इनकम जो है वो कंसिडर करना है तो ऑब्वियसली फर्स्ट ऑफ ऑल इतनी सारी स्पेस है वहीं पे जाके बैठना है चलो इंटरेस्ट ऑन फिक्स डिपॉजिट तो वो टैक्सेबल हो जाएगा हाँ तो पहले क्या करना है 64 का क्लबिंग है जो भी वो निपटा लो माइनर का क्लबिंग सबसे लास्ट में आएगा ओके और यहां पे ओके स्पेसिफाई नहीं किया है कि ये जो रेमुनरेशन मिल रहा है फॉर्म से उसमें क्वालिफिकेशन है कि नहीं है क्योंकि दोनों का सब्सटेंशियल इंटरेस्ट है और दोनों को रेमुनरेशन मिल रहा है तो यहां पे अजम्पशन करना पड़ेगा ओके कि क्वालिफिकेशन है या अजम्पशन करना पड़ेगा कि क्वालिफिकेशन नहीं है अभी स्पेसिफाई नहीं किया है तो हम एज्यूम द सेम इज फुली डिडक्टेबल इन द एंड्स ऑफ फॉर्म एंड रेमुनरेशन जो है इट इज एज्यूम दैट रेमुनरेशन इज विदाउट नॉलेज और यू कैन से स्किल ओके तो यहां पे क्या कंसिडर करते हैं 250 जो मिला वो इन दोनों की इनकम में से कौन सी इनकम आया रहे मिसेस गुप्ता तो ये 5 लाख दोनों को टैक्सेबल हो जाएगा मतलब दोनों की 5 लाख 2.5 लाख मिसेस गुप्ता को टैक्सेबल हो जाएगा अब यहां पे इनकम क्या हुआ 1290 पहले दोनों की इंडिपेंडेंट इनकम फिर दोनों का आपस में क्लबिंग दोनों का किसी और के साथ का क्लबिंग और आपस में क्लबिंग ये सब हो जाने के बाद माइनर अब यहां पे 3 माइनर चिल्ड्रन हैं नीता मीता सीता और उसकी इनकम दी गई है ठीक है तो यहां पे इनकम किसकी आ रहे हैं मिसेस गुप्ता चलो तीनों का वहीं पे कंसिडरेशन कर लो ओके तो 1500 एग्जाम हो जाएगा कंसिडरिंग ऑप्शनल स्कीम है हाँ ऑप्शनल है दिया है तो टैक्सेबल इन दी हैंड्स ऑफ
इज इट क्लियर? अब ये पता होना चाहिए कि स्त्री धन क्या होता है, ठीक है? पिन मनी भी बोलते हैं उसको। चलो एग्जाम्पल 17। ड्यूरिंग द प्रीवियस ईयर 23-24 फॉलोइंग ट्रांजेक्शन अकर्ड इन रिस्पेक्ट ऑफ मिस्टर ए। मिस्टर ए हैड ए फिक्स्ड डिपॉजिट ऑफ 5 लाख इन बैंक ऑफ इंडिया। इंस्ट्रक्टेड बैंक टू क्रेडिट इंटरेस्ट ऑन डिपॉजिट ऑफ 9% डायरेक्टली टू मिस्टर बी सन ऑफ हिज ब्रदर फॉर हेल्प इन एजुकेशन। वो हेल्प आपको जो भी करनी है वो आप करो, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। हमें प्रॉब्लम सिर्फ इसमें है कि आपने इनकम ट्रांसफर की, एसेट ट्रांसफर किए भी ना, ऐसा ना क्या है? फिक्स डिपॉजिट खुद रखी और फिर वो इसका इंटरेस्ट किसको देना है? मेरे ब्रदर के सन को, ऐसा बोला ना। तो क्लबिंग आएगा कि नहीं आएगा? देखो यहां पे एक बात समझो, ये सेंटेंस के ऊपर से आपको समझ में आना चाहिए क्लबिंग कौन सा टॉपिक यहां पे अट्रैक्ट होने वाला है। ओके, सेक्शन 60, ट्रांसफर ऑफ इनकम विदाउट ट्रांसफर ऑफ एसेट। तो ये एफडी का जो भी इंटरेस्ट है वो मिस्टर ए को ही टैक्सेबल होगा। यस, तो यहां पे वो कहां पे होगा? अदर सोर्स, अदर सोर्स, अदर सोर्स। हाँ, यहां पे अदर सोर्स 5 लाख पे 9% 45 बराबर है। चलो नेक्स्ट, मिस्टर ए होल्ड 75% शेयर इन पार्टनरशिप। मिसेज ए रिसीव्ड कमीशन ऑफ 25 फ्रॉम फर्म प्रमोटिंग सेल्स। ए के पास कोई पोजीशन, कोई टेक्निकल नॉलेज क्वालिफिकेशन नहीं है तो नहीं चलेगा। तो कमीशन जो मिसेज ए को मिला वो भी यहां पे अदर सोर्स में क्लबिंग हो जाएगा, मिस्टर ए को क्लबिंग होगा। ओके, और कमीशन कहां पे आता है? अदर सोर्स में, तो अदर सोर्स में लिख दिया। मिस्टर ए गिफ्टेड फ्लैट टू मिसिस ए ऑन 1/4/23। फ्लैट, फ्लैट हाउस प्रॉपर्टी 64/1/4 की 27/1 हाउस प्रॉपर्टी ट्रांसफर की ना 27/1 डीम्ड ऑनरशिप। मिस्टर ए विल बी कंसिडर एज डीम्ड ऑनर। उसकी इनकम है कंप्यूटेड 52, तो हाउस प्रॉपर्टी इनकम 52 हो जाएगी। मिस्टर ए डीम्ड ऑनर, नॉट थ्री बिलो, थ्री में देख लेना डीम्ड ऑनर लिखा होगा 27/1। मिस्टर ए गिफ्टेड 2 लाख टू हिज माइनर सन हु इन्वेस्टेड द सेम इन बिजनेस एंड ही डिराइव्ड इनकम ऑफ 20,000 फ्रॉम इन्वेस्टमेंट्स। मिस्टर ए माइनर सन डिराइव्ड इनकम ऑफ 20,000 टू बिजनेस एक्टिविटी एप्लीकेशन ऑफ हिज स्किल एंड टैलेंट। अब देखिए यहां पे एक बात समझो, दो इनकम दी है। अब यहां पे फिगर अलग अलग देते तो सही समझ में आ जाता, बराबर। बट यहां पे कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि कौन सा 20 है, कौन सा 20 लेना है, कौन सा 20 नहीं लेना है। ओके, मिस्टर ए ने माइनर सन को 2 लाख दिया और वो 2 लाख के पैसे से प्रॉफिट आया 1, और मिस्टर ए का माइनर सन ने खुद की बलबूते पे, ओके, स्किल और टैलेंट से 20,000 अर्न किया। ये क्लब नहीं होगा, ये क्लब होगा। ओके, ड्यूरिंग द ईयर ए गॉट मंथली पेंशन ऑफ 10, ही हैज नो अदर इनकम। मिसेस ए रिसीव 20,000 सैलरी। तो यहां पे पेंशन 10,000 इंटू 12/120 माइनस 50 70,000 और मिसेस ए 240 50। तो यहां पे अगर आप देखोगे पहले मिस्टर और मिसेस ए की इनकम देख लो 190 to 190 कितना क्लोज आ रहा है। एक इनकम इधर से उधर चली गई के काम से, क्लोज टू क्लोज आ रहा है। तो पहले 61 कर लिया, 64 कर लिया, सब कुछ कर लिया, उसके बाद माइनर। अभी माइनर में इन दोनों में से इसकी इनकम आयर है तो यहां पे माइनर आ जाएगी, और ये जो गिफ्ट किया है ना वो आएगा, और खुद के पैसों से, खुद के टैलेंट से जो भी किया उसको हम कहां पे टैक्सेबल करेंगे? वो खुद माइनर सन की इनकम। समझ में आ रहा है? यहां पे सारी नोट है, देखो 60 है, 64/1/2 है, 64/1A एंड ऑल। ये क्वेश्चन बहुत ही बढ़िया पूछा था हम लोगों। अगेन ऑप्शनल टैक्स रेजिम है,
From the following eight transactions, compute. पता नहीं चला इतना टाइम हो गया. टोटल इनकम ऑफ मिस्टर रामन एंड हिज वाइफ सविता फॉर द असेसमेंट ईयर 24-25. ओके, रामन हैज अ फिक्स डिपॉजिट 5 लाख, इंस्ट्रक्टेड बैंक टू क्रेडिट 6% टू हिज ब्रदर सन्स. सिमिलर काइंड ऑफ है, बट यहां पे एक पॉइंट ऐसा है जो नया है और उसी की वजह से मैं ये सम करवा रहा हूं. ठीक है, इसमें तो सेक्शन 60 रामन को 5 लाख 6% इंटरेस्ट अदर सोर्स में आ जाएगा. रामन फिक्स डिपॉजिट रामन को टैक्सेबल हो गया. ठीक है, सविता इज अ बीकॉम ग्रेजुएट वर्किंग इन एबीसी प्राइवेट लिमिटेड एज एन अकाउंटेंट विद अ सैलरी ऑफ 25. रामन जोल 30% इक्विटी शेयर. अकाउंटेंट की सैलरी 25,000 हो सकती है. यस yes. तो यहां पे एक्सपीरियंस है तो क्लबिंग होगा क्या? सब्सिडी इंटरेस्ट है तो भी नहीं होगा. ओके तो फिर यहां पे क्लबिंग नहीं होगा. ये सैलरी जो है 25,000 3 लाख, उसमें से स्टैंडर्ड डिडक्शन माइनस मत करना, मत भूलना. ठीक है, तो क्लब नहीं होगी. क्यों? क्योंकि यहां पे प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन है उसके पास अकाउंटेंट के लिए. ठीक है, तो नो प्रॉब्लम. रामन स्टार्टेड प्रोप्राइटरी बिजनेस ऑन 1/4/22 विद अ कैपिटल. हाँ, अभी देखो सब कुछ मिस कर सकते हैं यहाँ पे. 10 लाख, जिसमें से लॉस हुआ 2 लाख का, तो कैपिटल बचा कितना? 8. चलो 8. फिर ओवरकम करने के लिए क्या किया? सविता से गिफ्ट किया, और पता है जब वाई का पैसा लेते हैं तो प्रॉफिट हो जाता है. ओके तो सविता गिफ्टेड 4 लाख, तो 8 लाख खुद का था, बचा कूचा, और फिर 4 लाख आया, तो टोटल कैपिटल होगी 12, और फिर प्रॉफिट हुआ 3 लाख. 3 लाख में से वाइफ ने कितना दिया है? 4. खुद का कितना है? 8. 2:1. 3 लाख 2:1. 2 लाख 1 लाख. 2 लाख 1 लाख. समझ में आ रहा है? ओके, नेक्स्ट. साजन यंगर सन ऑफ रामन एज 17 won in a debate competition during the annual competition held in school and received a cash award of 10,000, also on interest of 7,000 on balance maintained in his saving account. So, पहले इन दोनों का आपस में adjust कर लो. चलो हो गया. उसके बाद क्या होगा? तो ये जो 7,000 है उसमें से 1500 का 1032 में डिडक्शन आया, 5,500. और एक और बात, सेविंग है तो TTA मिल जाएगा, ATC to ATU में TTA डिडक्शन मिल जाएगा. और एक क्लब किसको हो रही है? सविता को. क्यों? क्योंकि इसकी इनकम हायर है. तो इसमें कौन सा नया पॉइंट था? मैंने क्यों करवाया भाई? ये एक था नहीं, बट वो वाला क्वेश्चन कहां पे गया? हाँ, कहां से कहां जा रहे हैं हम? हाँ, 18 बीच में छूट गया. देख, एटीन करते करते कहीं पे चले गए थे, ऐसा था, पता नहीं मुझे. ठीक है, हाँ, तो मैं जो क्वेश्चन की बात कर रहा था वो 18 है. 18 पे आ जाओ. डिटरमाइंड ग्रॉस टोटल इनकम ऑफ राम कुमार श्रीमती राम कुमार. सैलरी रिसीव्ड बाय श्री राम कुमार 180, श्रीमती राम कुमार 240. तो यहां पे डिडक्शन कर लो स्टैंडर्ड, क्योंकि सैलरी रिसीव्ड बोला है, कंप्यूटेड नहीं. ठीक है, राम कुमार ट्रांसफर प्लेट टू हिज वाइफ ऑन 1st September. एडेक्वेट कंसिडरेशन. क्लबिंग नहीं आए, क्लबिंग तो वैसे भी नहीं आता. डी ओनरशिप नहीं होगी. रेंट रिसीव 9. बाय द वे, इसका क्या करोगे आप? क्योंकि 1st September तक राम कुमार के पास, 1st September onward
श्रीमती रामकुमार के पास। तो क्या करना पड़ेगा, अगस्त तक, अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त, फर्स्ट फाइव मंथ का रेंट 9,000 × 5, 45 माइनस 30% स्टैंडर्ड डिडक्शन रामकुमार ने, 7,000 का रेंट माइनस 30% श्रीमती रामकुमार ने, 45, 63 माइनस 30 माइनस 30, तो हाउस प्रॉपर्टी इनकम, समझ में आ रहा है। ओके, यहां पे ऐसा लिखा होता कि विदाउट एडिक्वेट कंसीडरेशन, तो पूरा का पूरा रामकुमार क्लबिंग हो जाता, क्योंकि ये कंसीडरेशन के साथ है, क्लबिंग नहीं होगा, समझ में आ रहा है। रामकुमार एंड हिज वाइफ श्रीमती रामकुमार बोथ आर पार्टनर इन फर्म श्री रामकुमार, और उसको मिला है श्री रामकुमार रिसीव 36,000, श्रीमती रामकुमार रिसीव 64,000 इंटरेस्ट एंड ऑल्सो एड ए शेयर ऑफ प्रॉफिट 12,26। देखो ये जो है ना, उसमें तो कोई क्लबिंग सैलरी में आता है, इसमें नहीं आएगा, ठीक है। तो कितना मिल रहा है, 36, 64, 12 एंड 26, और ये प्रॉफिट शेयर है। एक बात समझ लो, यहां पे दोनों पार्टनर हैं, क्या बोला है, क्या पार्टनर इन अ फॉर्म, तो पार्टनरशिप फॉर्म में से अगर आपको प्रॉफिट मिलता है तो क्या होता है, एग्जेम्प्ट पीजीबीपी, अब प्रोविजन भी भूल नहीं जाना है, ये एग्जेम्प्ट होगा। और रही बात 36, 64 की, हाँ तो वो 36, 64 टैक्सेबल हो जाएगा, ये प्रॉफिट फ्रॉम फॉर्म है वो एग्जेम्प्ट हो जाएगा, यहां पे कोई क्लबिंग नहीं आएगा, बराबर है। नेक्स्ट, श्रीमती रामकुमार ट्रांसफर 10% डिबेंचर ऑथोराइज 3 लाख टू रामकुमार, ओके उल्टा हुआ, श्रीमती रामकुमार ने 10% डिबेंचर 3 लाख के रामकुमार को ट्रांसफर किया, द होल अमाउंट ऑफ 330 इन्वेस्टेड बाय रामकुमार इन सिविल इन्वेस्टमेंट ऑन इन 39,000। देखो सबसे पहले द होल अमाउंट ऑफ 330 इन्वेस्टेड इन श्री रामकुमार इन सिविल इन्वेस्टमेंट, इसका मतलब क्या हुआ, पहले 3 लाख के डिबेंचर थे, उस पर क्या मिला इंटरेस्ट, कितना 10%, 30,000, फिर 330 इन्वेस्ट किया उस पर मिला 39, याद करो इनकम कन्वर्ट करोगे, सॉरी एसेट मिलेगी उस पर इनकम टैक्सेबल हो, क्लब होगी, एसेट मिलेगी वो कन्वर्ट करोगे, कन्वर्टेड एसेट पे इनकम मिलेगी, क्लब होगी, यस, बट एसेट पे इनकम आई, और ये एसेट इनकम दोनों पे इन्वेस्ट किया और फिर इनकम आई। और देखिए हमने यहां पे ये देखा था कि इनकम पे इनकम होगी तो क्लब नहीं होगी, बट वो तो सेपरेटली मैंने इनकम इन्वेस्ट किया होगा तो पूरा का पूरा क्लबिंग नहीं होगा, यहां पे तो किया क्या है, बोले 3 लाख वाइफ का, 30 इनकम, इस इनकम पे इनकम क्लब नहीं होगी, तो 330 मैंने इन्वेस्ट किया, 330 से इन्वेस्ट होके मिला कितना मुझे 39, तो ये जो 39 है ये दो पोर्शन से आया है, एक 30,000 से और एक 3 लाख से, ये जो 30 वाला पोर्शन है उस पे मुझे जो भी मिला है प्रोपोर्शनेट वो क्लबिंग नहीं होगा, और 3 लाख का जो भी प्रोपोर्शन है वो क्लबिंग होगा, कितना माइन्यूट में जा रहे हैं देखो। तो पहले तो बात करते हैं 30,000, देखो पहले तो बात ये करते हैं, ये जो 3 लाख है ना उस पे जो 10% इंटरेस्ट मिला मेन इनकम वो तो क्लब हो जाएगी किसको, श्रीमती रामकुमार। और रही बात 39 की, तो ये 39,000 में 30/330 राम को आएगी, यहां पे डबल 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 क्यों है, दो कॉलम है इसलिए टोटल है, सिंप्लीफाई करने के लिए किया है, ठीक है। और फिर यहां पे क्या होगा, 39 पे 3 लाख बाई 330, ये समझ आ रहा है, क्योंकि ओरिजिनली 3 लाख श्रीमती रामकुमार के, तो उतना प्रोपोर्शन क्लबिंग होगा और इनकम पे इनकम क्लब नहीं होगा, श्रीमती रामकुमार को क्लब नहीं होगा, श्रीमती रामकुमार को टैक्सेबल होगा, क्लियर है। और जब ये पहली बार पूछा था तब तो सोचा भी नहीं था,
और ये ओल्ड का ओल्ड सिलेबस था. नेक्स्ट, मदर ऑफ श्री राम कुमार ट्रांसफर प्रॉपर्टी टू मास्टर रोहित सन ऑफ श्री राम कुमार इन द ईयर 19. रोहित की एज है 13, तो माइनर है. देखिए माइनर में इतनी स्टोरी करने की जरूरत नहीं है, किसने ट्रांसफर किया, क्या हुआ, वॉट एवर. ओके, माइनर को मिला ना, सिंपल है. जो भी इनकम होगी पेरेंट, 15,000 इनकम हुए, 15,000. ओके, तो पहले ये राम कुमार और श्रीमती राम कुमार को अपने एडजस्टमेंट कर लेने हैं पहले, उसके बाद बच्चे क्या एडजस्टमेंट करेंगे ऑब्वियसली. तो यहां पे हायर इनकम किसकी है, तो क्लब किसको होगा, 15 में से 15 माइनस करो ऑप्शनल टैक्स रेजिम में क्या, यस, तो माइनस हो जाएगा. क्लियर है, चलो अभी कोई बाकी है एक बार देख लो. नहीं बाप, पीछे है सब बहुत सारे, होम असाइनमेंट भी है, क्या करूं. You will not find this much sums anywhere. इतने सारे ओल्ड के ओल्ड सिलेबस के सम्स, एमटीपी, आरटीपी सभी के सम्स यहां पे मिक्स कर कर के लिए, चुन चुन के लिए. ठीक है, एग्जाम्पल 22, मिस्टर सम्राट एंड हिज वाइफ मिसेस कोमल होल्ड्स 12% वोटिंग पावर इन एबीसी प्राइवेट लिमिटेड. सम्राट एंड मिसेस कोमल आर वर्किंग इन एबीसी प्राइवेट लिमिटेड, हाउएवर मिसेस कोमल नॉट क्वालिफाइड फॉर द जॉब फ्रॉम द फॉलोइंग. ये 12% वोटिंग पावर ईच लिखा है, ईच मतलब 12% सम्राट, 12% वाइफ. बाय द वे सब्सटेंशियल इंटरेस्ट कब होता है, 20 और मोर. यहां पे दोनों का 12-12 है तो नहीं होगा, कि होगा कि नहीं होगा. सब्सटेंशियल इंटरेस्ट बाय इंडिविजुअल अलोंग विथ रिलेटिव, अलोंग विथ रिलेटिव मीनिंग क्या था सब्सटेंशियल का, रिलेटिव के साथ. ओके, तो 12-12 देखो यहां पे 24% माना जाएगा अलोंग विथ रिलेटिव. ओके, हाउएवर मिसेस कोमल इज नॉट क्वालिफाइड फॉर द जॉब फ्रॉम फॉलोइंग इन्फॉर्मेशन यू आर रिक्वायर्ड टू. Dividend 22.845 received by Samrat Komal respectively from ABC. Samrat instructed that to pay 50% dividend to Miss Kajal, daughter of his deceased brother. Okay, पहले तो एक बात समझ लो, ये पूरे की dividend income जो है वो किसको मिल जाएगी, 22,545,000 other source. ये 90 क्यों किया है, डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स निकल चुका है भाई. ओके, एक्चुअली ये जो कई बार आरटीपी में इतना डेप्थ में जाके वो कंसीडर करते हैं ना, एक्चुअली ये सब में ऐसा किया है. अगर आप इसमें करोगे सब में करना पड़ेगा. आपको बोल रहे डिविडेंड मिल रहा बराबर, अब ये क्यों किया उसका लॉजिक मैं आपको बताता हूं. ऑलमोस्ट ये जो डिविडेंड एग्जेम्प्ट था पहले वो 22 में तो टैक्सेबल हो चुका था, और जैसे ही टैक्सेबल हुआ तो उन्होंने क्या बोला कि अभी इस पे भी डिविडेंड पे भी टीडीएस आ जाएगा. तो यहां पे उन्होंने क्या बोला है, 22,500 रिसीव्ड, 45 रिसीव्ड, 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 मतलब टीडीएस के बाद ही रिसीव हुआ होगा.
अरे तो उसको बोलने दो ना कि नेट है, नेट ऑफ टीडीएस है, या आप अपने आप ही एज्यूम कर रहे हो नेट ऑफ टीडीएस है। ओके भी तो ऐसे पहले तो कई बार डिविडेंड मिला था, हमने तो एज्यूम नहीं किया था अभी नेट ऑफ टीडीएस, ग्रोस डिविडेंड एज्यूम कर लिया था, क्योंकि ऑब्वियसली अगर आपने कोई इनकम हमें नेट ऑफ टीडीएस दी है तो बताओ स्पेसिफिकली भी नेट ऑफ टीडीएस है, या ऐसे ब्रैकेट में लिख दो नेट, बस हम समझ जाएंगे नेट ऑफ टीडीएस। ओके तो यहां पे वो बताना भूल गए तो हम बता देते हैं नेट ऑफ टीडीएस, इसका मतलब ग्रोस अप करो उसको, ग्रोस अप 90 करो, 90 डिवाइड 25, 90 से डिवाइड करो, फोर्टी फाइव थाउजेंड बाई 90, ओके इंटू 100, वन मोर थिंग, दूसरी बात ये हुआ सर, ये तो 22.8 है, देखिए क्या लॉजिक लगाया, और ये सही भी लॉजिक है, ये क्या बोल रहे हैं देखो, 22.8 डिविडेंड किसको मिला, डिविडेंड रिसीव्ड, सम्राट को कितना मिला, ट्वेंटी टू पॉइंट एट, और मिसिस कोमल को कितना मिला, 45, समझ में आ रहा है, ये कितना डेप्थ में लॉजिकल सम जा रहा है, आप सोचो कि उन्होंने कितना कोऑर्डिनेशन करके ये सम बनाया है। ओके मिस्टर सम्राट ने क्या इंस्ट्रक्शन दिया था कि मुझे जो भी डिविडेंड मिला वो सिर्फ 50% मिलना चाहिए, इसका 50% किसको मिलना चाहिए, मिस काजल को, तो ये क्या हो गया, ट्रांसफर ऑफ इनकम विदाउट ट्रांसफर ऑफ एसेट, बोले नहीं चलेगा ये तो आपको मिलना चाहिए, ठीक है, तो अगर सम्राट को 22.8 मिला है तो दूसरा 22.8 किसको मिला होगा, काजल को, तो ये भी यहां पे ऐड करो पहले, तो यहां पे 45 डिविडेंड मिलना चाहिए इसको भी, और दूसरी बात दोनों का शेयर कितना होल्ड कर रहे हैं 12%, तो डिविडेंड तो दोनों का सेम ही मिलेगा ना, वही कंपनी है जिसमें 12% होल्ड कर रहे हैं, तो ऐसा कैसे हो सकता है कि इसको डिविडेंड ज्यादा मिलेगा उसको कम मिलेगा, बोले शेयर जितना होल्ड करेगा उतना ही डिविडेंड मिलेगा ना, तो यहां पे उसको भी 45 इसको भी 45, और ये डिविडेंड रिसीव नेट हुआ है, मतलब इसमें से 10% टीडीएस काटा हुआ है, तो 90% डिवाइड करो, 90% डिवाइड करो, तो इसका डिविडेंड होगा ग्रोस 50, इसका डिविडेंड होगा ग्रोस 50, सोच भी नहीं सकते इतना डैश में जा सकते। ओके तो यहां पे आ जाएगा 50,000, 50,000, समझ में आ रहा है। ओके नेक्स्ट, सैलरी अर्न बाय सम्राट एंड कोमल 850, 550, अभी यहां पे आप ऐसा कंसीडर कर सकते हो क्या, क्या बिजनेस इनकम है 1560, इंटरेस्ट इनकम है 9 लाख, इन दोनों में से इनकम किसकी आ रहे हैं, और ये दोनों को सैलरी मिल रही है वही कंपनी से, एज्यूमिंग नो क्वालिफिकेशन या ओके, तो दोनों की दोनों सैलरी जो है वो किसको क्लब होगी, सम्राट, 850 माइनस 50, 550 माइनस 50, 8 लाख 5 लाख टैक्सेबल हो जाएगा सम्राट को, और फिर लास्ट में आपको माइनर दिया है, देयर सन एज 10 इयर्स रिसीव्ड इंटरेस्ट 54, अभी ऊपर नेट कर रहे हो तो यहां भी नेट ही होगा ना, डिवाइडेड बाय 90%, तो यहां पे क्या होगा 60,000। ओके तो 60,000 माइनस 1500, ये सब जगह पे उन्होंने नेट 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 लिखना भूल गए, लिखना पड़ेगा क्वेश्चन में, तभी तो यहां पे नेट ऑफ टीडीएस होगा, ग्रोसिंग अप करेंगे। ओके चलो इतना क्लियर, इसमें कोई डाउट, ट्वेंटी थ्री में इससे पहले हमने जो किया था वैसा ही क्वेश्चन है, प्रोपोर्शनेट होमवर्क आरटीपी में 23। ये तो जीडीआई का समय,
Mr. Sharma, resident individual age 40, suffer from severe disability as certified by medical authority. हाँ तो सीवियर डिसेबिलिटी का तो मतलब ही नहीं है यहाँ पे, आपको ग्रोस टोटल इनकम पूछा है और डिडक्शन क्या ग्रोस टोटल इनकम के बाद आता है, तो उसके बाद की तो हमें पूछा भी नहीं है, तो उसको इग्नोर करो. ही हैड रिटन बुक फॉर हिमालया पब्लिकेशन ऑन योगा एंड इट्स बेनिफिट, अ लमसम अमाउंट ऑफ रॉयल्टी 6 लाख, एक्सपेंस इन इनकर्ड फॉर रॉयल्टी 20. तो यहाँ पे 6 लाख में से 20 माइनस फॉर रॉयल्टी अदर सोर्स में टैक्सेबल हो जाएगी. His friend gifted status of Lord Ganesh to his daughter Miss Diya on successful completion of the secondary school, fair market value 55. So it will be clubbed 55,000 gift in excess of 50,000. Usme se exemption minus kar do optional tax regime karke. Okay. Phir yahan pe gift received on occasion of his son's थ्रेड सेरेमनी, हाँ मतलब जनोई फ्रॉम इन लूज गोल्ड चेन 35,000. तो ये नहीं आएगा क्यों भाई? अरे 50,000 प्लस होना चाहिए ना, ऑब्वियसली. 50,000 फिक्स डिपॉजिट विद द बैंक ऑफ बड़ौदा इन द नेम ऑफ हिज सन, इंटरेस्ट ऑन 5,000. हाँ तो 5,000 आ जाएगा माइनस 1,500. He donated 5,000 cash to Swabhiman NGO setup. अरे 80G life insurance, 80C. क्यों दे रहे हो ये सब? आप पूछ रहे हो gross total income, तो इसका कोई मतलब ही नहीं है, ठीक है? ये भी हो जाएगा 25 is in homework. मिस्टर चमन, मुझे मई 23 में पूछा था, हु इज 50 ईयर ओल्ड एंड हिज वाइफ मिसेस चमन, हु इज 48 ईयर ओल्ड. ऑल अमाउंट ऑफ इनकम गेन लॉसेस आर कंप्यूटेड एज पर प्रोविजन ऑफ द एक्ट. चमन सैलरी इनकम, ऑल ऑफ द अमाउंट ऑफ इनकम गेन लॉसेस आर कंप्यूटेड, कंप्यूटेड. हाँ 50 हो गया होगा, माइनस मत करना, सीधे सीधे हेडवाइज इनकम ही दे दिया है आपको. ओके, इनकम फ्रॉम कथक परफॉर्मेंस 250 इज अ प्रोफेशनल कथक डांसर, तो फिर पीजीबीपी. चमन ऑन लॉन्ग टर्म कैपिटल इन 550, ये सब कंप्यूटेड है, कंप्यूटेड. 2 लाख गिफ्ट टू चमन आउट ऑफ हर स्त्री धन, देखो मई 23 में फिर से आया स्त्री धन. मिस्टर चमन इन्वेस्टेड एंटायर अमाउंट इन स्टॉक मार्केट बट सफर्ड अ शॉर्ट टर्म कैपिटल लॉस 510. तो लॉस हुआ, हर बार थोड़ी प्रॉफिट होगा. चलो तो यहां पे 2 लाख गिफ्ट किया है. बाय द वे बिजनेस में होगा बराबर है, वो फिर आपको देखना पड़ेगा. यहां पे लॉस है तो क्लब, देखिए क्लबिंग जो है उसमें पॉजिटिव इनकम हो या नेगेटिव दोनों क्लब हो जाएगी, ठीक है? यहाँ पे लॉस कितना हुआ है शॉर्ट टर्म 510, तो ये शॉर्ट टर्म लॉस 510 जो है वो मिसेस चमन का होगा, लॉस चमन ने किया है बराबर, बट क्लब किसको होगा? मिसेस चमन को, पैसा उसका था. और मिसेस चमन का लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन भी है, और लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन के सामने शॉर्ट टर्म एडजस्ट हो सकता है. ओके तो बाकी का 310 जो है ये 2 लाख ही क्यों? ये कुछ गलत किया है. देखो मिसेस चमन ने 2 लाख गिफ्ट किए थे, लॉस हुआ 510 का, तो यहां पे उन्होंने एजम्पशन ऐसा किया है
ये 510 का लॉस में 2 लाख लॉस जो है वो मिसेस चमन का है, 310 का लॉस जो है वो मिस्टर चमन का है. ओके, तो ये जो 310 है वो कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा क्योंकि उसके पास तो कोई कैपिटल गेन है ही नहीं चमन के पास. नेक्स्ट, हाँ लॉस कैरी फॉरवर्ड होगा. मिस नैना माइनर डॉटर अर्न 356 बाय परफॉर्मेंस इन वेरियस क्विज कॉम्पिटिशन ऑनलाइन. शी कैप्ट दैट इन बैंक अकाउंट सेविंग बैंक और उस पर इंटरेस्ट मिला 15. अभी देखो यहाँ पे जो टैलेंट से आया वो क्लब नहीं होगा, वो मिसेज नैना को ही टैक्सेबल होगा. 356 टैक्सेबल टू मिसेज नैना. बट उसका जो इंटरेस्ट मिला है, कहां पे जा रहे हो, इस पे जो इंटरेस्ट मिला है वो क्लब होगा. क्लब होने से पहले देख लो दोनों में से कौन सी किसकी इनकम ज्यादा है. बोले चमन, तो चमन में क्लब होगा 1500 माइनस करने के बाद. मास्टर नीता माइनर सन अर्न 35,000 फिक्स डिपॉजिट विच वॉज मेड आउट ऑफ द कैश ही रिसीव्ड ऑन हिज बर्थडे फ्रॉम हिज फ्रेंड एंड फैमिली. नीलम, नीलम सफर फ्रॉम डिसेबिलिटी ऑफ 80 यू. क्लबिंग होगा ही नहीं, सो दैट्स इट. वो नीलम जो उसको टैक्सेबल हो जाएगा. और यहां पे सेविंग मिला है, सेविंग बैंक इंटरेस्ट टीटीए में आएगा. अब ये डिडक्शन हमने नहीं किया, डिडक्शन करोगे आपको समझ में आ जाएगा. और एटीयू में फिक्स फ्लैट 75 मिलता है, बट यहां पे इनकम ही 35, तो 35 पूरा का पूरा डिडक्शन मिल जाएगा. चलो अभी आपको होम असाइनमेंट करके आना है. होम असाइनमेंट में मैंने आपको यहां पे आंसर दिए हुए, फिर भी एक बार मैं आपको स्क्रॉल कर देता हूं आंसर्स को, ठीक है, तो आप देख सकते हो एक बार. वैसे मैंने आंसर तो दिए हुए हैं, ठीक है, अगर आपको फिर भी कोई डाउट है तो मुझे बताना, तो आप सॉल्व कर लेंगे, ठीक है. दैट यू विल बी एबल टू डू दिस इन होमवर्क.